अगला सवाल है कि खांसी के लिए कोई बेहतरीन नुस्खा बता दें, कोई कहवा बता दें। खांसी के लिए चीज़ें तो खैर बहुत सारी हैं। खांसी भी दो तरह की होती है। एक खांसी होती है बलगमी, उसमें बलगम आती है। एक खांसी होती है बिल्कुल खुशक खांसी। बलगम वाली जो खांसी है, जिसके अंदर खांसी करने से बलगम निकलती है, ऐसी खांसी के लिए बेहतरीन नुस्खा ये है। नुस्खे तो कई सारे हैं, मैं आपको बताता हूँ। दालचीनी का पाउडर लें और उसके अंदर 3 गुना शहद मिला लें, ये बेहतरीन माजून बन जाएगी। ये घर में रखें, बच्चों को इस्तेमाल। जिस बच्चे को राल बहती है और खांसी भी साथ वो बच्चा करता है, उसको थोड़ी थोड़ी वक्तन दें। बड़े भी इस्तेमाल करें, छोटे भी इस्तेमाल करें, हर उम्र का ये मरीज़ ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकता है। दालचीनी का पाउडर 1 हिस्सा, उससे 3 हिस्से ज़्यादा वो शहद खालिस होना चाहिए, चीनी ना हो, इससे फ़ायदा होगा। ये है बलगमी खांसी का इलाज। और बस औकात होता है कि खांसी बिल्कुल खुश्क आती है, खांस कर मरीज़ का बुरा हाल हो जाता है, बलगम नाम की चीज़ ही कोई नहीं होती। तो इसके लिए भी कई सारी चीज़ें हैं। मैं आपको एक ऐसा ज़बरदस्त नुस्खा बताता हूँ, उस पर अगर आप अमल करें, उसका जब भी आप इस्तेमाल करें, साथ ही आपको रिज़ल्ट मिलेगा इंशाल्लाह। वो क्या है? देसी बादाम हो, सबसे अच्छा बादाम गुलबंदी बादाम होता है। बादाम लें, उसका छिलका उतार लें, भिगोकर उसका छिलका उतार लें। बादाम की गिरियाँ कूट कर उनको देसी घी में फ्राई कर लें। देसी घी मुयसर ना हो तो जैतून का तेल ले लें, इसके अंदर फ्राई करें। चीनी हस्बे ज़ायक़ा डालें, अगर शहद डालें तो क्या ही बात है, ये हलवा बन जाएगा। ये हलवा मरीज़ को खिलाएं। मैं ज़िम्मेदारी से कहता हूँ, आपको इधर उधर की दवाइयों की ज़रूरत नहीं है। खांसी का ज़बरदस्त, वो मैंने ऐसे मरीज़ों का इलाज सिर्फ इस नुस्खे से किया है तजर्बतन, कि जो 6 महीने दवाइयाँ खा रहे थे, मैंने सिर्फ यही नुस्खा बताया है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने उनको शिफा दी है। एक चीज़। दूसरी चीज़, अगर कोई कहवा इस्तेमाल करना चाहता है तो गुल बनफ़शा ले ले, सिंपल गुल बनफ़शा। उसका पानी या गर्म पानी के अंदर थोड़ी देर तक वो हल करके रख ले और बाद में वो पी ले, नीम गर्म पी ले। इसको मज़ीद तेज़ करने के लिए कहवा बना ले। मलट्ठी, अनाब, सौंफ, सीपस्तान खुश्क लसूड़ियों को कहते हैं, और गुल बनफ़शा, इन 4-5 चीज़ों का कहवा बना लें। सिर्फ 3-4 मिनट के अंदर अंदर उसको फौरी रिस्पॉन्स मिलेगा। और अगर ये खांसी की कैफियत ज़्यादा है तो उसको चाहिए हर 3 घंटे बाद, हर 4 घंटे बाद, हर 5 घंटे बाद ये इस्तेमाल करता रहे, ये कहवा पीता रहे। अनाब की मिकदार 1 कप के लिए 1.5 कप पानी हो, अनाब 7 अदद या 5 या 7 अनाब हों, 7 लसूड़ियाँ हों और चंद तिनके गुल बनफ़शा के हों। मलट्ठी की छोटी एक टुकड़ी सी डाल लें, उसकी जो ना छोटी सी डाल लें, एक लकड़ी सी छोटी सी डाल लें। तो अनाब ये 6-7 अनाब डाल लें, तो इससे आपको अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा। ये जुशांदा हर वक्त घर में होना चाहिए। किसी को खुशक खांसी आती है, ये इस्तेमाल करना, फ़ौरी रिज़ल्ट मिलेगा इंशाअल्लाह।